الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون معزز سامعین, میں نے آپ کے سامنے ایک آیت کی تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن پاک میں, ان الذین قالوا, بے شک وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں, جو یہ کہتے ہیں کہ میرا رب اللہ ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ مختلف ممالک کے اندر, مختلف لوگوں کے اندر عجیب عجیب قسم کے فتنے بپا ہیں, جس میں سب سے بڑا جو آج کل فتنہ ہے وہ ہے جادو, جن اور شیاطین کے دوسرے معاملات, اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے لوگ لوگوں کے ایمان پر ڈاکے ڈالتے ہیں. کوئی کہتا ہے جی کہ میرے پاس روحانی طاقت ہے, میں یہ کر دیتا ہوں. کوئی کہتا ہے محبوب آپ کے قدموں میں, عموماً آپ اپنے ملکوں میں اشتہارات پڑھتے ہیں میڈیا پر, جس کو یہ روحانی طاقت کہتے ہیں یہ ایکچوئل جو ہوتی ہیں وہ شیاطین کی طاقت ہوتی ہے, جنات شیاطین کی طاقتیں ہوتی ہیں. روحانی طاقت توکل کو کہتے ہیں, جو اللہ پر توکل کرتا ہے, جس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه, جو یہ کہتے ہیں کہ میرا رب اللہ ہے. اب رب کیا ہے؟ رب پالنے والے کو کہتے ہیں. وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے, جو مارنے والا, جو زندہ کرنے والا, جو اولاد دینے والا, جو نہ دینے والا, جو بیمار کرنے والا, جو شفا دینے والا, جو بگڑی بنانے والا, جو داتا, جو غوث, وہ ہے اللہ. جو اس پر بلیو کرتے ہیں, اس پر یقین کرتے ہیں, ثم استقاموا, یہ اللہ کی شرط ہے, مشروط ہے یہ کہ اللہ کن کی مدد کرتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں جو یقین کرتے ہیں کہ میرا رب اللہ ہے, ثم استقاموا, پھر اس پر استقامت پکڑتے ہیں, تتنزل علیہ ملائکۃ, پھر فرشتوں سے میں مدد کرتا ہوں, جنوں سے نہیں, پیروں سے نہیں, فقیروں سے نہیں, فلاں سرکار سے نہیں, پھر اللہ مدد کرتا ہے فرشتوں سے. وہ تو قدرت رکھتا ہے ہواؤں سے مدد کرنے کی, وہ تو قدرت رکھتا ہے چونٹی, سانپ, بچھو, جس سے چاہے وہ, یہ اللہ کی فوجیں ہیں, جس سے چاہے وہ مدد کرے. لیکن اللہ فرماتا ہے جو استقامت پکڑتا ہے اس پر کہ میری زندگی کا مالک میرا اللہ, میری مشکل کشا کا مالک میرا اللہ, میرا حاجت روا میرا اللہ, میری بگڑی بنانے والا میرا اللہ, میرا داتا, میرا غوث, وہ اللہ, پھر وہ اس پر ڈٹ جاتے ہیں. واللہ العظیم, میرا ایک بڑا سا عجیب سا شعبہ ہے, بڑے بڑے یہ خبیث جادوگر جو پیر بنے ہوتے ہیں, یہ ایکچوئل ہوتے جادوگر ہیں, لبادہ انہوں نے اوڑا ہوتا ہے. اللہ نے اپنے ولیوں کی کوئی خاص پہچان کوئی لباس کے ساتھ نہیں فرمائی کہ یہ چوگا ہوگا, یہ دستار ہوگی, یہ کڑے ہوں گے, یہ ہوگا, وہ ہوگا. اللہ کے ولیوں کی جو شان ہے, اللہ ولی الذین آمنوا,
अल्लाह के वलियों की पहचान अल्लाह कुछ और बताता है। जो हमने वली मान लिए वो शैतान के वली हैं, वो जिसको करामते कहते हैं वो सब शयातीन जिन्नात का तरीका होता है। उनके पास शयातीन जिन होते हैं, वो जिन्नों के काबू होते हैं, जिन किसी के काबू नहीं आता, ये बात याद रखें। जिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने अमूमन ये वाक्या सुना होगा कि एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे तो थोड़ी देर के लिए नमाज ही में आपके कुछ वक्त इस तरह हाथ रहा, फिर उसके बाद नमाज ही में आप फिर अपनी जगह वापस आ गए। सहाबा ने नमाज के बाद अर्थ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कोई नमाज में कोई नया चीज़ आ गई? रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान आज मुझसे नाउम्मीद हो गया, शैतान मुझसे आज नाउम्मीद होकर उसने पूरी दुनिया से, जमीन और आसमान से शरीर किस्म के शयातीन का एक लश्कर तरतीब देकर उसकी क्यादत करते हुए वो आज आग लेकर मुझ पर हमलावर हुआ। वो मेरे करीब आता गया, मैंने आऊज़ बिल्ला पढ़ी लेकिन वो ना रुका। तो फिर मैंने अलआनु का बिला नतिल्ला तीन बार पढ़ा तो मेरे करीब आया तो मैंने उसको गर्दन से दबोच लिया। मैंने इतनी जोर से उसका गला दबाया कि मैंने उसका लवाब अपने हाथों पे महसूस किया। अगर मुझे अपने भाई हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ का ख्याल ना होता तो मैं उसको मस्जिद के सुतून से बांध कर मदीने के बच्चे बुलवा कर उसका मजाक उड़वाता। अब यहां से ये बात साबित हुई कि जिन को पकड़ा जा सकता है, जिन को मारा जा सकता है, जिन से जिन कत्ल कर सकता है, जिन कत्ल हो सकता है, दलील है कुरान हदीस से साबित है ये बात। अभी इंशाल्लाह आपके सामने रखूंगा ये बात। अब मसला ये है कि इन चीजों से नावाफियत की वजह से लोगों ने हमें लूटना शुरू कर दिया। जो शैतानियत है उसको रूहानियत कह दिया गया। ये जी रूहानी मालज है वो शैतान का मालज है, शैतान का इलाज करता है, शैतान के साथ मिलकर इलाज करता है। इस बाबा जी के पास जिन हैं, इसने जिन्नों को काबू किया हुआ है। ये याद रखना, जिन्नों को सिर्फ काबू कर सकते हैं जिसके लिए जो दुआ मांगी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाजों पर गौर करें, आपने फरमाया कि अगर मुझे अपने भाई सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ का ख्याल ना होता तो फिर मैं इसको मस्जिद के सतून से बांध देता। असल ये होता है कि ये बदबख्त जो होते हैं गंदे लोग, ये चिल्ले करते हैं कब्रस्तानों में, बियाबानों में, कब्रस्तानों में जो टूटी पुरानी कब्रें होती हैं वहां पर। हम कहते हैं इस अल्लाह के वली ने बहुत मेहनत की है, वो बदबख्त शैतान का वली है। फिर बड़ा शैतान, वो मुख्तलिफ बड़े गंदे से अजीब अल्फाज होते हैं जो वो पढ़ते हैं, जिससे बड़े शयातीन उनके सामने छोटे बनकर आते हैं। उनसे ये कहते हैं कि हम आपके ताबे हैं, हालांकि वो इनको ताबे कर लेते हैं, क्योंकि जिन ताबे नहीं होता। जिन तावन कर सकता है, तावन कर सकता है, लेकिन अगर कोई कहे कि मैंने जिन को काबू किया हुआ है, वो झूठा, सबसे बड़ा झूठा है। क्योंकि शैतान को अल्लाह ने ताकत दी है। सबसे पहले तो हमें शैतान का तारफ ही नहीं हुआ सही तरीका से। जब भी शैतान का जिक्र होता है सॉरी, तो एकदम हमारा ध्यान जाता है अबलीस की तरफ, हालांकि ये ज्यादती है। वो तो मेरा एक अल्लाह है, ये उसकी शान है, वो अकेला है, मस्तवीउल अर्श है, वो अपने वजूद के साथ अर्श पर है। उसका वजूद कैसा है, लैसा कमिस्लिही शैउन, उसका वजूद की अपनी शान के मुताबिक है। वो इल्म और हिकमत के साथ हर जगह मौजूद है। ये एक अकीदे के साथ ताल्लुक रखती है ये बात। आया कि अबलीस मलऊन अकेला तख्त पर बैठा समंदर के ऊपर, क्या उसके पास भी यह कुवत है कि वहां तख्त पर बैठ के वो हर दुनिया में हर जगह वो अपना कंट्रोल करे? अबलीस जिन्नों में से है, आगे जिन्नों की जुरियत है, ये जिन्नात हैं जिसकी वजह से ये हमारे लोगों पर मुसल्लत हो जाते हैं।
कोई कर देता है या खुद बखुद हो जाते हैं। इसलिए मेरे भाई, दुश्मन को अगर आपने जेर करना है, दुश्मन को काबू करना है, दुश्मन के ऊपर अगर आपने काबू डालना है, तो आपको उसके बारे में आगाही होनी चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तफसीर इब्ने कसीर के अंदर एक वाक्या है, हम तो बड़ा मुख्तसर उसको सुनते हैं और कहते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उनकी ड्यूटी है कि फितराने का माल है, उनको निगरानी के लिए मुकर्रर किया। तो उन्होंने काफी परेशानी महसूस की कि माल उनका दिन ब दिन कम होता जा रहा है ना रोजाना। अब वो फिक्रमंद हुए हैं, उन्होंने जाकर अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत फिक्र से पहरा देता हूं मगर पता नहीं चलता कि ये माल कैसे कम हो जाता है। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक लफ्ज बताया, आपने फरमाया तू ये पढ़, सुभान मन सखरका लि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब उन्होंने इसको पढ़ना शुरू किया तो क्या देखते हैं कि एक बंदा चादर बिछाकर माल को समेट रहा है। अब उन्होंने आगे बढ़ के उसको पकड़ लिया। अब वो रोने लगा कि छोड़ दो, मैं गरीब आदमी हूं, मैं आइंदा नहीं करूंगा। उन्होंने छोड़ दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो वही से अल्लाह बता देते थे। आप सल्लम ने पूछा, हाँ भी क्या हाल है? अर्ज की, या रसूल, इस तरह मामला है। आपने फरमाया हो सकता है वो तेरा मेहमान फिर आए। दूसरे दिन फिर वो आया, फिर पकड़ा। अब बाज लोग बगैर दलील के इनकार कर देते इन चीजों का, नहीं जी नहीं, जिन किथे चोरी कर सकते हैं जी, जिन किस तरह इस तरह कर सकते हैं जी। अब हदीस को समझे तो नजर आए ना, हमें समझ आए। अब ये कौन है, ये किसका वाकया है? सही हदीस है, उलमा हजरात बैठे हैं, तहकीक कर लें। तीसरे दिन जब, दूसरे दिन भी वही हाल हुआ, तीसरे दिन अर्ज की कि मैंने पकड़ लिया। अब बहुत रोया चलाया, कहने लगा अगर तू मुझे छोड़ दे तुझे मैं चंद कलमे बताता हूं, तू ये पढ़ लिया कर तो मैं नहीं आऊंगा। अब सहाबी रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको नहीं पता चल रहा ये कौन है। अब जाकर जब अर्ज की, रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि था झूठा बात सच्ची कर गया। उसने कहा कि तुम आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करो। आपने फरमाया अबू हुरैरा वो शैतान था। ये चीजें उठाते हैं लोगों के घरों में, ये लड़ाइयां करवाते हैं मियां बीवी की, बीवी कस्में उठाती है, बच्चा कस्में उठाता है, लेकिन घरों से चीजें गायब हो जाती हैं। ये ऐसे दो और वाक्य हैं, अय्यूब अंसारी का सही वाक्या है, काब बिन मालिक रजी अल्लाह तआला के घर का वाक्या है, ये सही हदीसें हैं। अब हमें दुश्मन से आगाही नहीं, बगैर दलील के हम उसके रद्द कर देते हैं, ये बिल्कुल ज्यादती है। अल्लाह भी शिरक को, अल्लाह भी कुफर को रद्द करता है तो दलील के साथ करता है, हालांकि वो खालिक है, मालिक है, वो कहीं मच्छर की और कहीं मक्खी की दलील देकर कायल करता है। अब हम खाम खास है उसको रद्द कर देते हैं। अब यहां पर कुछ शैतीन लोग ऐसे भी हैं जो कि अपने हमजाद के जरिए दूसरे हमजाद से पता कर लेते हैं। लोग कहते हैं जी हम खुद गए हैं जी, हमारे पीर बड़े पहुंचे हुए हैं, हम उसके जाकर सामने बैठते हैं तो एकदम सब कुछ हमारा बता देते हैं। ये ऐसे बहुत वाकयात होते हैं। अब मेरे भाई हम इसको रद्द कैसे करेंगे? हम दलील से रद्द करेंगे वो मानेगा? अब हम कहते हैं भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो वही आती है, इस बदबख्त के पास कौन सी कुव्वत आ गई जिससे ये सारा कुछ बता देता है? अब हम लेते हैं रहनुमाई अपने अल्लाह के अपने नबी से लेते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में साफ इब्ने सियाद एक मलऊन था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि ये काहिन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको दावत देने जाते हैं, वो बदबख्त कहता है कि तुम क्या मुझे दावत दोगे, जो मैं तुम्हें कहता हूं, जो मैं देखता हूं, जो तुम्हें नहीं नजर आता। ये हदीस में पूरे वाकयात हैं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू क्या जानता है? उसने बोला तेरे साथ जो दो हैं मैं उसको भी जानता हूं जो मैं देखता हूं। और क्या देखता है? उसने बोला मैं तख्त देखता हूं समंदर के ऊपर।
وہ تو شیطان کا تخت ہے. میں تیرے دل کی بات جانتا ہوں, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتا ہے کہ میں تیرے دل کی بات جانتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کے اندر سورہ دخان کی کچھ آیات تلاوت فرمائی, تو کہنے لگا پڑھا تو جو تو نے, مجھے سمجھ نہیں آئی, کیونکہ اس کے لیے تو کلام نیا تھا نا قرآن پاک. کہتا لفظ دکھ تو تو نے کہا ہے, لفظ دکھ تو تو نے کہا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں اسے فرمایا کہ تو دنیا کا سب سے بڑا ذلیل ہے. تو ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ بڑا پہنچا ہوا ہے, حالانکہ اس خبیث کے پاس کیا ہے, اس کا شیطان. ہر انسان کے ساتھ اللہ نے ایک شیطان کو پیدا کیا ہے, ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان کو پیدا کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا شیطان اللہ کے فضل سے مسلمان ہو گیا, وہ مجھے حق کے علاوہ کچھ نہیں بتاتا. یہ ہے نا حدیث کہ مجھے حق کے علاوہ کچھ نہیں بتاتا. اس کا مطلب یہ القاء کرتے ہیں, یہ دلوں میں القاء کرتے ہیں, یہ خواب میں آ سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا خواب اللہ کی طرف سے, برا خواب شیطان کی طرف سے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اچھے خواب پر شکر ادا کرو اور برے خواب کو زائل کر دو. اور ہم نے جو آج تک سیکھا یا ہمیں بتایا گیا الا ماشاء اللہ, تو یہ جی جب برا خواب دیکھو تو تھو تھو کر کے, اعوذ باللہ پڑھ کے تھو تھو کر دیا کرو, یعنی کہ پہلے اعوذ باللہ پڑھ لو پھر تھو تھو کر دو. یہ بالکل حدیث کے الٹ ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی برا خواب دیکھے تو اس کو زائل کر دے. زائل کرنے کا طریقہ بتایا, برے خواب کو زائل کر دیا کرو ورنہ اس کا اثر جو ہے وہ 40 سال سے زیادہ معلق رہتا ہے. یعنی کہ اس کا اثر جب تک آدمی زندہ ہے وہ معلق ہے, موجود ہے, الا کہ جب تب تم اس کو ضائع نہیں کرو. اب ضائع کرنے کا طریقہ کیا ہے, 3 بار اس خواب کو ذہن میں لائیں. یعنی ایک بندہ دن میں کئی بار رات کو کئی خواب دیکھتا ہے, اب ایک خواب اس کو شوق کر رہا ہے کہ یہ خواب اچھا نہیں ہے, تو وہ اس کو ذہن میں لا کے الٹے کندھے پر 3 بار تھوک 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 کرے گا, پھر اس کے بعد پڑھے گا اعوذ باللہ من شر شیطان و شرہا, اعوذ باللہ من شر شیطان و شرہا, اعوذ باللہ من شر شیطان و شرہا. یہ پڑھنے سے صحابی فرماتے ہیں کہ پہاڑ کے برابر بھی اگر خواب ہوتا تو میرے سامنے وزرے کی حیثیت نہ رکھتا, خواب کا اثر زائل ہو جاتا ہے. اب کتنی بڑی اذیت میں ہوتا ہے بندہ جب خواب دیکھتا ہے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد صحابہ سے خواب سنا کرتے. بڑا مشہور واقعہ ہے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لے گئے, آپ کے علاوہ آپ کے جتنے مہاجر ساتھی تھے سب بیمار ہو گئے, سب کو بڑا عجیب سا بخار چڑھ گیا. اب وہ بخار ایسا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مدینے کو یعنی کہ ذہن میں لا کے اچھا نہ سمجھتے ہوئے مکے کو یاد کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات پتہ چلی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی. آپ نے فرمایا اے اللہ مدینے کی فضا کو مکے جیسا کر دے, اس سے بھی بہتر کر دے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اللہ مدینے کی فضا کو مکے جیسا بلکہ اس سے بھی بہتر کر دے, اور مدینے کے سا میں برکت ڈال, اس کے رزق میں تول میں برکت ڈال, اور مدینے کا بخار جوفا میں لے جا. یہ مدینے کے پاس ایک جوفا جگہ ہے, یہ آپ جانتے ہوں گے, ہم تو چند دنوں کے لیے آتے ہیں چلے جاتے ہیں. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح حسب معمول پوچھتے ہیں صحابہ سے خواب کے بارے میں, کوئی نہیں بتاتا, تو آپ نے فرمایا کہ آج میں نے خواب دیکھا. مجھے بڑی فکر تھی کہ میرے صحابی جو میرے ساتھ آئے تھے بیمار ہو گئے, تو میں اللہ سے دعا کر کے سویا. میں خواب کیا دیکھتا ہوں کہ ایک دراز قد کی کالی سیاہ عورت, لمبا لبا لمبے قد کی, بڑے بڑے ہونٹوں آنکھوں والی, وہ مدینے سے بھاگتی ہوئی جوفا میں چلی گئی. وہ جوفا میں گئی, اس کا جانا تھا کہ سارے صحابہ خود بخود ٹھیک ہو گئے. اب یہ کیا تھا میرے بھائی, سمجھو, ایک جراثیم پر تو تمہارا ایمان ہے جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے,
डेंगू हो गया जी, लाहौर में सारे लोग मरना शुरू हो गए जी डेंगू की वजह से। लेकिन जिन की वजह से नहीं जी, हम तो अशरफुल मखलूक है, जिन की क्या औकात है हमें नुकसान पहुंचाए। हालांकि ये तीसरी नहीं दूसरी मखलूक है। जिन बीमार कर सकता है, एक सांप अगर काट सकता है, एक जरासीम आपके खून में जाकर आपके अंदर बीमारी पैदा कर सकता है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया कि ये शैतान तुम्हारे जिस्म के अंदर इस तरह गर्दिश करता है जैसे खून गर्दिश करता है। ये तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। उस इस्तहाज़ा औरत के बारे में क्या हुक्म है जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जिसको ऐस बीमारी हो, जिसका हैज बंद ना हो, वो अपने अय्याम पूरे करे, गुसल करे और नमाज पढ़े, क्योंकि शैतान ने उसकी आंत में ठोकर मार के उसको जख्मी कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जब अपने बिस्तर पर जाओ तो क्या करो? समझो मेरे भाई, शैतान से मुराद अबलीस ना लिया करो, ये उसकी जुरियत है। आपने फरमाया, शाम के वक्त अपने बच्चे और अपने जानवरों को बंद कर लिया करो। यही है, शैतान छोटे बच्चे की दुब्बर में उंगली करता है, ये बुखारी की हदीस है। वो फिर बीमारी लगती है बच्चों को उस वक्त। हमारे वही वक्त हैं बाजारों में घूमने के। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमा दिया कि अपने दरवाजों पर अल्लाह का नाम ले लिया करो, यानी कि जिस दरवाजे के ऊपर अल्लाह का नाम ले लिया जाए उस दरवाजे के अंदर यकीन करें कि मुसलमान जिन भी दाखिल नहीं हो सकता। आपने फरमाया, हाथ धोकर खाना खाया करो, प्लेट को अच्छे तरीके से साफ किया करो, शैतान के लिए ना छोड़ो। ये मैं वो वाकये बताता हूं कि हम जब इन खबीसों से झगड़ते हैं, लड़ाई करते हैं, तो फिर हमें पता चलता है कि ये तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिया हुआ है कि भी प्लेट साफ कर लिया करो। आपने फरमाया, बिस्मिल्लाह करके खाना खाओ, वरना जो नहीं खाता उसके साथ क्या होता है, शैतान भी खाता है। ये क्या है इसके, ये कोई फलसफा है, कोई अलजबरे का सवाल है जो समझ नहीं आ रहा। अगर तुम भूल गए हो तो बीच में कह दो बिस्मिल्लाह या बोला आखिर, वो कह कर देता है। ये सारी बातें किसने बताई हमें? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। लेकिन इसको हमने पढ़ा है, समझा नहीं। आपने फरमाया, जब तुम किसी काम के लिए उठो अपने बिस्तरों पर हाथ मार लिया करो, तुम नहीं जानते वहां कौन है। फरमाया नहीं, अपने हाथ धोकर सोया करो, अगर कोई नुकसान हो जाए तो अल्लाह के ऊपर ना छोड़ देना, तकदीर में लिखा हुआ था। ये आगाही हमें बता कर गए हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये हमारी बदबख्ती है कि हमने इसको बहुत मामूली सा लिया। नमाज पढ़ी, एकदम भागे, कोई अस्कार नहीं। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बिस्तर पे जाते, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात बता रहा हूं, बिस्तर पर जाते, हाथ मारते, फिर बैठ कर पढ़ते इखलास फलकनास तीन बार पढ़ के, अपने हाथ को फूथू करते, इस तरह मल के पूरे जिस्म को तीन बार इस तरह करते, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते। वो दुआ जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो बार, एक बार जब अर्श पे, जब आप गए ऊपर अपना मेराज पे, तो शैतान जब दो पहली बार आग लेकर आप पर हमलावर हुआ, तो जिब्राइल ने जो दुआ सिखाई, औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तम्मातिल्लाति ला युजाविदुहुन्ना बर्रुन, फिर उस वक्त दूसरी बार जब उसको पकड़ा तो आपने ये पढ़ी। आप बिस्तर पर इस दुआ को खुद पढ़ा करते थे, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि वो जानते थे अल्लाह तबारक व तआला। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली बार जब वही हुई है, हमें तो यही कहा गया जी कि जिब्राइल आए तो आकर कहा इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, ऐसा नहीं है। अल्लाह अपनी हुक्मों को ना तोड़ता है ना तोड़ने देता है। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले जब जिब्राइल आए सलाम करने के बाद, औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिन शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम, फिर आपने पढ़ाया, आपको पढ़ाया इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, क्योंकि कुरान कहता है फाइजा करातल कुरान फस्तज बिल्लाहि मिन शैतान रजीम, जब तुम कुरान पढ़ने लगो तो फिर क्या करा करो, फिर औज़ु बिल्लाहि मिन शैतान रजीम पढ़ लिया करो। इन्नहु लैसा लहू सुल्तानुन अललदीन आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, इसका जोर उस पर नहीं चलता जो अल्लाह पर ईमान लाते और तवक्कल, यहां भी जो तवक्कल करते हैं उसका जोर नहीं चलता। हमें बहुत देते हैं, बहुत ज्यादा ये तीनों की तरफ से धमकियां आती हैं, उनके शयातीन आकर बंदों में हाजिर होकर कहते हैं कि ये कर देंगे, वो कर देंगे।
हम कहते हैं तुम कुछ नहीं कर सकते जब तक वो नहीं चाहेगा, कुछ नहीं कर सकता ना कोई जिन ना कोई इंसान, सिर्फ तवक्कल अपने रब पर, तरीका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और मेरे भाई वल्लाह लजीम कोई आपका बाल बिका नहीं कर सकता, सिर्फ अपने अंदर ये गुमान पैदा कर लो कि मेरा मुश्किल कुशा मेरा अल्लाह है, मेरा हाजिर। अल्लाह कहता है बंदे मैं तेरे गुमान के मुताबिक हूं। मैंने तो इस काम में ये सीखा है कि तवक्कल कर लो कि मेरे अल्लाह ने अगर इससे मौत लिखी है तो मुझे कोई बचा नहीं सकता, अगर नहीं तो ये सारे इकट्ठे हो जाएं शयातीन दुनिया के, ये मुझे नहीं दर पहुंचा सकते। तो मेरा भाई दुश्मन से आगाही के लिए एक एक चीज, एक एक चीज। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां आपको शैतान का कह दिया, अब एक बात जो आपको मैं बताने लगा हूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यहां तक हमें रहनुमाई फरमा कर गए कि नुतफे के ऊपर भी शैतान काम कर लेता है, नुतफे पर भी काम करता है शैतान। इसकी दलील रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कुरान पाक में आता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उसकी वालदा को शैतान ने नहीं छुआ, शैतान ने नहीं छुआ। एक सहाबी उमर बिन यासर रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर बिन यासर तुझको शैतान ने नहीं छुआ। चौथा वो बंदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसके वालदैन ने जरूरत के वक्त इस दुआ को पढ़ा, बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा जन्निबनि शैतान व जन्निबे शैतान व मा रज़क़तना, तो अल्लाह ने जिस उस वक्त अगर उसको किसी औलाद से नवाज दिया, वो बच्चा बच्ची जब तक दुनिया में रहेगा उसको शैतान उसको जिन कभी छुएगा नहीं, ये गारंटी है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। माजरत के साथ कितने मेरे भाई बुजुर्ग हैं जिनको ये दुआ आती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हमें इब्तदा जहां हमारी नस्लों की इब्तदा होती है उससे बचाने के लिए तरीका बता दिया, दवा बता दी। ये हमारी कम बख्ती कहूंगा मैं इसको, ये कम इल्मी नहीं कहूंगा, कम बख्ती कहूंगा कि हम समझते हुए भी अवाम उन्नास तक ये बातें नहीं पहुंचा सके, ये हमने ज्यादती की। जबकि वो रब अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिया से अपने फजल से हमें इस चीज से नवाज रहा है। वो दुआ आपने फरमाया जो ये दुआ पढ़ता है शैतान पीछे हट जाता है, जो नहीं पढ़ता शैतान उसके साथ वत्ती करता है बल्कि सबकत ले जाता है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। कुरान में है कि ये तुम्हारी औलादों में हिस्सा डालता है। मेरे भाइयों कौन सी ऐसी चीज है जिससे बारे में अल्लाह के नबी ने आपको आगाह नहीं किया, ये अलहदा बात है कि हमने उसको पढ़ा पढ़ाया, हमारे ऊपर से भी गुजर गई इधर से भी गुजर गई। ये दुआएं कब बतानी चाहिए, ये निकाह के मौका पर बतानी चाहिए उन बच्चों बच्चियों को, इसमें क्या मुश्किल है। आप यकीन जाने हमने किताबों में पढ़ा होगा जी, पहली रात को जो पकड़ के यहां से बाल पकड़ के दूल्हा दुल्हन के बाल पकड़ के ये दुआ पढ़े, वल्ला इस दुआ की इतनी बरकत है। जैसे कि हमारे वो सर्वे जो हमने अपने एक्सपीरियंस से देखा कि हर चार बंदों में से तीन बंदे बीमार होते हैं, उसको शैतान ने मस किया होता है, किसी ना किसी को कोई ना कोई तकलीफ होती है। तो हर बच्ची बच्चे को कोई ना कोई तकलीफ होती है। जो बंदा पहली रात बच्चा अपनी बीवी को दिमाग इधर पेशानी के बाल पकड़ के वो दुआ पढ़ दे, अल्लाह ताला उसको उस बीमारियों से दोनों को निजात दे दे, छोटी सी दुआ है, छोटी सी। इसके ऊपर भी मेरा भाई काम होना चाहिए, भाइयों को ये दुआएं सिखानी चाहिए। अब सुबह शाम के अज़कार हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मी शैयुन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई वहुवस समीउल अलीम, जिसने इसको तीन बार पढ़ लिया फजर के बाद जमीन और आसमां में कोई ऐसी चीज नहीं जो उसको ज़र पहुंचा सके। खाली ये नहीं कि उसको सांप बिच्छू या जिन, उसको हर चीज से अल्लाह निजात देगा। अल्लाह आजिरनी मिनन नार सात बार पढ़ने से अल्लाह तुम्हें हर आग से बचाएगा। हमने तो तर्जमा कर दिया इस आयत का, अल्लाह हमें आखिरत की आग से बचा, ऐसा नहीं बनता तर्जमा। हर किस्म की आग से, जिन भी आग से हैं अल्लाह उससे भी महफूज करेगा। ये मैंने अपनी तजर्बे में देखा, मैंने अगर किसी चीज पर कोई बड़ा खबीस चीज थी वो जो मर्जी पढ़ रहा हूं लेकिन वो मुस्कुरा रहा है, लेकिन जब मैंने इसको पढ़ना शुरू किया अल्लाहुम्मा आजिरना मिनन नार तो तड़पना शुरू हो गया, उसको तकलीफ होनी शुरू हो गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी बात को छोटा मत लिया करें, किसी दुआ को छोटा ना लें, इसको याद करें, अपने बच्चों को याद कराएं। जाता क्या है हमारा,
हुफाज को ज़्यादा पकड़ती हैं ये चीज़ें, उलमाए दीन को ये ज़्यादा पकड़ती हैं। सिर्फ मेरी गुजारिश यह है कि वो मेरे भाई मेरे बुजुर्ग अस्कार सुबह शाम के किया करें, कम से कम नमाज के बाद के जो अस्कार हैं एक बार आयतुल कुर्सी हो, इखलाक, फलक, नास, इन तीन नमाजों में एक एक बार, दो नमाजों में फजर और मगरब में तीन तीन बार, 33 बार सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ऊपर पढ़ के अपने आप को दम कर ले, अल्लाह महफूज रखेगा। ये सारी चीज़ें अल्लाह के नबी बचा कर गए हैं। फिर सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि ये हमारा दुश्मन है क्या। कई कहते हैं यार कितने होंगे जिन, वो पहले जमाने से, तो फिर टॉयलेट में जाने की दुआ क्यों पढ़ते हो? अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुब्स वल खबैथ। नहीं नहीं ये तो कुछ भी नहीं कर सकते, हम अशरफुल मखलूक हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। नबियों तक को ये बरक लाने की कोशिश करें, उन तक असरअंदाज हो जाएं। अय्यूब अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं कि अल्लाह ये बीमारी जो है मुझे किसने ज़र पहुँचाई है? शैतान ने ज़र पहुँचाई है मेरे भाई। अल्लाह ने इसका बचने का तरीका भी बताया है, अल्लाह ने उसको कुव्वत दी है, क़यामत तक के लिए उसको कुव्वत दी है। लेकिन जब तक हमें दुश्मन की आगाही नहीं होगी हम उससे नहीं बच सकते। और आसान तरीन है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें एक एक मौके के बारे में दुआएं बता कर गए, खाने में, नहाने में, बैठने में, उठने में, बाजार में, आने में, जाने में, कौन सी ऐसी जगह जहां पर जो कौन सा ऐसा काम है। आप यकीन करें कि मैं एक मरतबा ये दुआ उसके बारे में मैंने पढ़ा तो मैं हैरान रह गया। किसी बंदे से मेरी बहस हुई तो उसने बोला ये कोई नहीं, सब ऐसा है, वो बेचारा आलम दीन था। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो घर से निकलने की दुआ पढ़ता है ना, आप माशाल्लाह सब जानते होंगे ना, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, आप इसकी कुव्वत को नहीं जानते कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि जो शैतान शाम का खड़ा है ना देर का कि ये बंदा बाहर निकलेगा तो इसको मैं वरगलाऊंगा, तो जब ये बंदा अपने घर से ये पढ़ के निकलता है तो उसका जो शैतान अल्लाह ने उसके साथ पैदा किया है वो भी उससे अलहदा होकर उससे कहता है तू क्यों खड़ा है? वो कहता है कि मैं इसको वरगलाने के लिए खड़ा हूं। वो कहता है उल्लू मैं तो उसका शैतान हूं, उसने कुछ ऐसे कलमे पढ़े हैं कि मैंने आसमान से आवाज सुनी है कि बल्ला ए बंदे तू मेरी अमान में आ गया। कहता मैं उससे अलहदा हो गया हूं और तू इसका क्या बिगाड़ेगा? क्या हम इसको पढ़ते हैं? क्या हम तरगीब देते हैं? एक चूरन बेचने वाला, मसाला बेचने वाला, बस के अंदर जूठी मुठी की चीज थोड़ा सा उसको बोल बचन करके सारी बस उससे खरीद लेती है। तो ये प्यारे नबी की प्यारी दुआएं, ये सब हम हमने किताबें बड़ी छाप दी, बड़ा इसको बांटा, करोड़ों नहीं करोड़ हाँ हमने इसको बांट दिया। हम जानते ही नहीं इसकी अफादियत क्या है, इसमें इसकी कुव्वत क्या है। एक एक दवा की कुव्वत है, एक एक दवा की। जिनके घरों में ये मामलात हैं उनसे जाकर पूछे, जो इन दलदलों में फंसे हुए हैं, जो इन मुसीबतों में फंसे हुए हैं, वल्लाहिल अज़ीम ये बदबख्त उनकी इज्जतों तक खेल जाते हैं, उनके ईमानों को लूट लेते हैं, उनके मालों को लूट लेते हैं। उसकी वजह यह है कि जिनके पास अल्लाह ने खजाने दिए वो आराम से बैठे हुए, आस्ताने आबाद हैं, वो खबीस शोबदेबाजी कर देते हैं, हम उनसे मुतासर हो जाते हैं कि जी उसने वो चाय के पत्थर की लाची बना दी, ये तो बल्दी अल्लाह है, उसने नोट में से पानी निकाल दी, ये सब शोबदेबाजी है। ये जी कपड़ा नाप दिया, कुछ हमारे भाई भी जो हैं हमारी मसलक के वो भी ये काम करते हैं, ये जी कपड़ा नापा छोटा हो गया तो जादू है, बड़ा हो गया तो नहीं है जी, ये सब बकवास है, ये सब नौसरबाजी है। कुछ तावीज़ात देते हैं, तावीज कुरान का भी नहीं काम करता, ये भी याद रखना। कुरान खुद कहता है, कुरान खुद कहता है वइम्मा यनज़गन्नका मिनश शैतानि नज़्गुन फस्तईज़ बिल्लाह इन्नहु वहुवस समीउल अलीम। जब तुम्हें शैतान शैतान से तकलीफ पहुंचे तो क्या करो फिर अल्लाह की तरफ रुजू करो, वो समीउल अलीम है, वो तुम्हें बचाएगा। और वो बचाने का तरीका क्या, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें सुबह शाम के अज़कार बताए, खाने पीने का तरीका, गुस्ल का, कपड़े पहनने का, नहाने का। कौन सी ऐसी चीज है जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको रहनुमाई नहीं फरमाई? अल्लाह तबारक ताला हमें समझ अता फरमाए। मेरा भाई ये मुख्तसरन मैंने जो आपके सामने, क्योंकि मैं आया था उमरे के लिए, भाइयों ने अचानक कह दिया, तो मैं जो आपके गोशुलदार करने की कोशिश की है कि अल्लाह ताला हमें समझ दे।
आप भाइयों को इजाज़त है, अगर कोई सवाल जो आप करना चाहता है मेरे से तो मैं इंशाल्लाह हाज़िर हूँ।